तो मेरा ख्याल है कि नेशनल लेवल पे मीडिया और सब लोगों को आपस में देखना चाहिए ये जो नेशनल आपके इश्यूज हैं, हाउ वी हैव टू हैंडल दैट। मोटरसाइकिल इतना हो गया है और मोटरसाइकिल की कोई ट्रेनिंग नहीं है। जो बंदा मोटर बाइक पे लेफ्ट टर्न करता है वो राइट देखे बगैर लेफ्ट टर्न कर रहा है। हाँ जी, उसकी ट्रेनिंग में नहीं है कि उसने इधर देखना है। हालांकि गाड़ी इधर से आनी है, वो देखता नहीं है और 100% टाइम में आप देख रहे हैं उसको कोई कोचिंग भी नहीं करने वाला, उसकी तवज्जो भी नहीं करने वाला। इसलिए मेरा ख्याल है कि एज ए नेशन हम लोग ना काफ़ी चीज़ों में ना रिलैक्सड हैं और उसका में रोज़ाना नुकसान हो रहा है।